शैलेंद्र कुमार झा, आचार्य सरस्वती विद्या मंदिर वर्वत सेना बीतिया, क्लास 10 सब्जेक्ट मैथ्स। टुडे वी शैल स्टडी अबाउट द सेक्शन फार्मूला। सेक्शन फार्मूला, इन दिस वी हैव टू फाइंड आउट द कोऑर्डिनेट ऑफ ए पॉइंट व्हिच डिवाइड्स ए लाइन सेगमेंट इन द गिवन रेशियो। सपोज ए बी इज ए लाइन, द कोऑर्डिनेट ऑफ ए इज एक्स वन वाई वन एंड द कोऑर्डिनेट ऑफ बी इज एक्स टू वाई टू। पी इज एनी पॉइंट व्हिच इज ऑन द लाइन ए बी व्हिच डिवाइड्स ए बी इन द गिवन रेशियो। सपोज एम रेशियो एन, देन वी हैव टू फाइंड आउट द कोऑर्डिनेट of a point P, between X and Y. Find the coordinates in section formula. Find the coordinate of the point P, X, Y, which divide the line segment joining the point X1, Y1 and X2, Y2 internally in the ratio M ratio N are given. Suppose, let O be the origin and OX, OY are the x-axis and y-axis respectively. Suppose AB is a line segment, the coordinate of A is X1, Y1 and the coordinate of B is X2, Y2. Let and suppose P is a point whose coordinate is XY is divide AB in the ratio M ratio N internally. We have to find out the coordinate of P, and it means find the value of X and Y. In this, now we draw AC perpendicular on OX, PE perpendicular on OX, and BD perpendicular on OX. Also, we draw AF perpendicular on PE and PQ perpendicular on BD. Then, now, OC, the abscissa of OC is X1, OE, X, OD, X2. Then, AF is equal to CE because both are parallel. The AF is equal to CE, it means X minus X1. Similarly, ED is equal to PQ. Parallel, ED is equal to PQ. Then ED is equal to X2 OD minus OE, X2 minus X. Similarly, in Y coordinate, Y axis, AC is equal to Y1, PE is equal to Y, BD is equal to Y2, then PF is equal to up Y minus Y1, and BQ is equal to Y2 minus Y1. आप इसमें ये समझिए कि इस पर ये जो कोऑर्डिनेट ये जो देख रहे हैं कार्टेशियन प्लेन है, ओ एक्स और वाई इसका जो है एक्सिस है, और इसमें ए बी कोई पॉइंट है और ये ए बी लाइन सेगमेंट भी है, और इस पी कोई पॉइंट है जो ए बी को एम और एन रेशियो में डिवाइड करता है, तो पी का कोऑर्डिनेट फाइंड करना है हमको, ये ध्यान रखना है। देन ए पी इजकल टू एम एंड पी बी इजकल टू एन। अब ध्यान देंगे इन सपोज अब नाउ कंसीडर इंटेंगल ए एफ पी और ट्रेंगल पी बी क्यू। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू इट सिमिलर इट एंगल एफ ए एफ पी इजकल टू एंगल पी क्यू बी 90 डिग्री, पी ए एफ एंड बी इजकल टू बी पी क्यू कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स बिकॉज बोथ आर पैरेलल कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। सिमिलरली एंगल ए पी एफ
इजकल टू एंगल पी बी क्यू दैट इज सिमिलर. ये क्रॉसपॉन्डिंग एंगल्स सो बोथ दैट एंगल्स आर सिमिलर. ट्रेंगल ट्रेंगल ए पी एफ सिमिलर टू ट्रेंगल पी बी क्यू बाय ए ए सिमिलरिटी से देन ए एफ बाय पी क्यू इक्वल टू पी एफ बाय बी क्यू इक्वल टू ए पी बाय पी बी बिकॉज व्हेन टू ट्रेंगल्स आर सिमिलर देन साइड्स आर प्रोपोर्शनल देन साइड्स आर प्रोपोर्शनल. नाउ नाउ वी पुट द वैल्यू ऑफ ए एफ ए एफ x minus x1 by x2 pq x2 minus x is equal to pf y minus y1 bq y2 minus y is equal to ap by apm bpb pbn. We take two any two x1 and m1 x1 minus x minus x1 by x2 minus x is equal to m or m by n solution mx2 minus mx mx is equal to nx minus nx1 mx2 and nx1 change इसको इधर ले आते हैं तो ये हो जाएगा प्लस तो mx2 plus nx1 is equal to nx plus mx mx2 plus nx1 x common m plus m x common m plus n or x is equal to mx2 plus nx1 by m plus n. Similarly, y minus y1 by y2 minus y is equal to m by n. ny minus ny1 is equal to cross multiplication. ny minus ny1 is equal to my2 minus my. ny minus when we change interchange then minus plus my is equal to my2 plus ny1 y common m plus n is equal to my2 plus ny1 or y is equal to my2 plus ny1 by m plus n. Hence the coordinate of p mx2 plus nx1 by m plus n my2 plus ny1 by m plus n. This is known as section formula. यानी आप इसको इस तरह से समझिए कि यह section formula का section formula जो है यह ये जो P point है P पर का जो coordinate है उसी को find करना है x और y को. इसके साथ ही relation आप समझ सकते हैं कि ये m जो है mx2 plus nx1 by m plus n उसी तरह y में होगा my2 plus ny1 by m plus 1 m प्लस एन. अब इसमें कुछ कंडीशन है यदि ध्यान देंगे इसमें कंडीशन है कि इफ p इज द मिड पॉइंट ऑफ ab यदि p जो है ab का मिड पॉइंट है तो यानी इसका मतलब p डिवाइड्स ab इन द रेशियो 1:1 में को डिवाइड करेगा यानी मिड पॉइंट है तो देन p डिवाइड ab इन द रेशियो 1:1 इट मींस m इज इक्वल टू 1 एंड n इज इक्वल टू 1 यूजिंग सेक्शन फार्मूला का हम लोग यूज करते हैं द कोऑर्डिनेट ऑफ p r तो x तो m x2 m x2 m1 तो 1x2 plus 1x1 by 1 plus 1, x2 plus x1 by 2 or x1 plus x2 by 2. Similarly, y, 1, because m or m is equal to n is equal to 1, m or 1, n ka value 1 hai, to 1 into y2 plus n into y1 by 1 plus 1, yani ye bhi y1 plus y2 ho jayega, yani P का कोऑर्डिनेट अगर मिड पॉइंट है तो इसको हम लोग मिड पॉइंट का भी थ्योरम बोलते हैं तो मिड पॉइंट का कोऑर्डिनेट हो जाएगा P यानी ये जो देख रहे हैं ए बी का है यहाँ पी एक्स जो होगा अगर ये दोनों मिड पॉइंट है यानी इक्वल रेशियो में डिवाइड हो रहा है तो आपका हो जाएगा एक्स वन प्लस एक्स टू बाई टू वाई वन प्लस वाई टू बाई टू. इस तरह यह बहुत भी इंपॉर्टेंट है इसको भी हम लोगों को पढ़ लेना है. और भी एक कंडीशन होता है
द रेशियो जो एम और एन रेशियो ऐसा भी लिखा सकता है, लिखा जा सकता है एम बाय एन रेशियो वन, एम एम रेशियो एन को हम ऐसा भी लिख सकते हैं, द रेशियो एम प्लस एन कैन बी ऑल्सो बी रिटन इन एज ए एज एम बाय एन इज टू वन, और एम बाय एन को क्या भी के भी वैल्यू मान लेते हैं, के लेमडा जो भी हो लेमडा भी मान सकते हैं और के भी मान सकते हैं। तो के एम प्लस एम बाई एन इन के रेशियो वन, और वह जहाँ वैन वेयर वेयर एम बाई एन इजकल टू के, या के हो गया, याद रखिएगा। तो सो दैट सो द कोऑर्डिनेट ऑफ द पी ऑफ पी डिवाइडिंग द लाइन सेगमेंट ज्वाइनिंग द पॉइंट ए एक्स वन बी एक्स टू आर, तो एक्स का मैंने वही यूजिंग डिसेक्शन फार्मूला एम एक्स टू प्लस एन एक्स वन बाई एम प्लस एन, और एम का वैल्यू मैंने कहा इसमें इसमें जो फर्स्ट जो है आपका यह एम प्लस एन एम बाई एन के साथ रेशियो में है, एम बाई एन एक्स टू प्लस वन वन के रेशियो में वन, तो इस तरह से एम बाई एन को हम लोग के भी बोल सकते हैं, के एक्स टू प्लस एक्स वन बाई के प्लस वन। सिमिलरली वाई के साथ भी ऐसा होता है, तो इसके साथ भी वाई एम टू प्लस एन वाई वन बाई एम प्लस एन, और एम इसमें ने फर्स्ट को हम लोग क्या कहे थे कि एम प्लस एन फॉर्म में है, तो रेशियो एम बाई एन वाई टू प्लस वन वाई वन एम प्लस एन प्लस वन, ये जो रेशियो आपका दिखाई पड़ रहा है इसको ध्यान दीजिएगा। तो और एम बाई एन को हम लोग के वैल्यू माने हुए हैं, के वाई टू प्लस वाई वन बाई के प्लस वन, इससे भी सवाल हम लोगों को ज़्यादा बनेगा। इस तरह से आप लोगों को तैयार कर लेंगे और इसको होमवर्क कॉपी में लिखेंगे, नेक्स्ट डे हम लोग इसका एग्जाम्पल और एक्सरसाइज बताएंगे।